अरे भाई वेलकम टू माय सदाम बोटिया रिपेयर। हमारे पास बोटी बनी है जोधपुर बोटी, जो हमारे फतेहगढ़ रहेगी ये नस्ल में। बोटी कैसी बनी कैसी नहीं बनी हमारा सब पूछते हैं, री मिलते हैं। बनास कैसी बनी बोटी? बोटी बहुत अच्छी बनी, एक नंबर बनी है। अब हम वो भी रिपेयरिंग यहाँ पे आओ जोधपुर में, बोटी बनवाओ, काम अच्छा करते, लेबर भी अच्छी है और एक नंबर का काम किया। अभी वीडियो देख कर देख इस तरीके देख के आया था, वीडियो देख के आया, कंटेंट किया, उसके बाद यहाँ आया देखा बोटी एक नंबर की बनाई है, काम बहुत अच्छे करते। और अब यूज में क्या बोलना चाहते हैं? ये बोलते हैं अगर किसी को बोटी पिकअप की बनवानी हो तो इधर आओ, सदाम से संपर्क करो और काम करवाओ, काम बहुत अच्छे करते। पूरा व्यू होता बोटी का। Yes. Oh no.